गुड़ और सरसों का तेल एक आयुर्वेदिक उपचार है जिसका उपयोग 2 से 5 वर्ष के उम्र के बच्चों में सर्दी और खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह बच्चों को सांस संबंधी समस्याओं से प्रभावी ढंग से छुटकारा दिलाने का एक आदर्श तरीका है। गुड़ का उपयोग इसके अनगिनत लाभों के लिए वर्षों से बड़े पैमाने पर किया जाता रहा है। आयुर्वेद में गुड़ का व्यापक उपयोग होने के कारण इसे औषधीय चीनी भी कहा जाता है। गुड़ का दैनिक सेवन अस्थमा, सर्दी और खांसी में मदद कर सकता है और प्राकृतिक सफाई एजेंट के रूप में कार्य कर सकता है। सरसों का तेल, जो सरसों के पौधे के बीज से उत्पन्न होता है, भारतीय व्यंजनों में एक आम सामग्री है। यह वनस्पति तेल सरसों के बीज को दबाकर प्राप्त किया जाता है। सरसों के तेल के स्वास्थ्य लाभ भरपूर है। यह आपकी मांसपेशियों और उनकी वृद्धि और विकास के लिए बेहद अच्छा है। सरसों का आवश्यक तेल एक उत्कृष्ट टोनर के रूप में भी जाना जाता है और यह सिर दर्द, खांसी, सर्दी, कंजेशन आदि जैसी आकस्मिक समस्याओं से राहत दिलाने में भी मदद कर सकता है। गुड़ और सरसों के तेल का मिश्रण तैयार करने के लिए आवश्यक माप है 10 ग्राम या 2 चम्मच गुड़ पाउडर, 10 ml या 1 बड़ा चम्मच सरसों का तेल। सबसे पहले हम गुड़ पाउडर लेंगे। उसमें हम सरसों का तेल ऐड करेंगे। दोनों सामग्रियों को अच्छी तरह मिला ले जिससे एक गाढ़ा पेस्ट बन सके। मिश्रण इस तरह दिखना चाहिए। यह मिश्रण बच्चों को दिन में 2 बार दिया जा सकता है। इस मिश्रण को 1 सप्ताह के भीतर खत्म करने का प्रयास करें। धन्यवाद।